नमस्कार किसान भाइयों, हमारे पास आया है आईपीएल का ये सिस्टम जो कि भैया लाए हैं शाहजहाँपुर से। तो भैया थोड़ा अपने बारे में बताएंगे। हम डिस्ट्रिक्ट शाहजहाँपुर से, थाना मदनापुर। हमारे इसमें ये दिक्कत थी कि एकदम नीचे चला जाता है, नीचे जी जाने की समस्या थी। चलिए ठीक है सर, अभी आपकी मशीन ठीक हो गई। आपको वारंटी कितनी दी जा रही है? 3 महीने की आपने वारंटी हमको दी है। चलिए ठीक है सर। तो अभी जो भी किसान भाई जिनको दिक्कत परेशानी आ रही है, मांझा गड़ जाता है, उड़ जाता है सेलेक्ट का और आईपीएल कोई भी इस तरह की दिक्कत आती है, तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।